Listen, can you, are you hearing me? ठीक है, ओके. सो वी आर मीटिंग आफ्टर ए गैप एंड आई थिंक यू माइट बी रिकॉलिंग वी आर डिस्कसिंग जेनेटिक्स. एंड एज आई रिमेम्बर for your batch we are discussing the this one I had given the introduction about this perhaps as I remember so first you recall experiment to prove that DNA replicates in semi conservative way first recall the previous classes after the gap There were two experiments. One were Taylor's experiment on Vicia Pavaro tips, and this is the another on Mrs. and Stahl's experiment using E. coli. And E. coli and using N15 containing ammonium chloride, cesium chloride, etc. So let us discuss in short here. If any child feels any difficulty, unable to recall, please write. If you are recalling, then write, no problem, so that I can proceed further. Nargis, Tanis, Daman. हेलो साला आया था ना जी इसकी चीज मुझसे साउंड इज कमिंग सम इज अनम्यूटेड प्लीज म्यूट म्यूट योरसेल्फ ओके जनप्रीत आई एम प्रोसीडिंग फर्दर यहाँ से ठीक है आपको ये कॉल हो रहा है जनप्रीत कंजीन तो अब यहाँ मिसेलसन एंड स्टॉल्स एक्सपेरिमेंट जो यहाँ दिया हुआ है उसको थोड़ी सी मैं यहाँ देख के थोड़ा स्पीड में आगे चलूं बिकॉज सम ऑफ यू हैव ऑलरेडी डन एंड आई रिमेम्बर आई हैड डिस्कस्ड दिस रूल ऑफ सीजियम क्लोराइड 6 मोलरिटी का ट्यूब में ओके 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 वी हैव डिस्कस्ड द डेंसिटी ऑफ डीएनए आल्सो तो दिस इज एक्चुअली व्हाट हैपेंस हियर Bacteria is allowed to grow first in a medium containing heavy nitrogen containing ammonium chloride till the all DNA consists of this heavy DNA. This red indicates the heavy DNA. After that, it is transferred into The normal medium. Here it is N14 containing ammonium chloride. Like that. So we have already discussed that N15 containing DNA. This have a density that is 1.728 gram per cm. And normal DNA having density is 1.710 gram per cm cube. This is the density, the difference. From this difference is the density, one can derive that DNA replicates in semi-conservative way. Suppose first, if it is semi-conservative, it will open. Or this black line showing the normal one. After 20 minutes, bacteria multiply in that 20 minutes. अब आगे चल के एक चैप्टर है डीएनए रिप्लिकेशन वहां टाइप कर दिया 38 मिनट्स तो आपको चेक करना पड़ेगा मैकेनिज्म में 38
38 minutes hai, that we will check. Or again, after 20 minutes, that is 40 minutes of this. 20 minutes of this and 40 minutes of this. What will be happen? It will open. Ye khul gayi aur ye bhi khul gayi. Is it clear? देखो ये दोनों डीएनए खुल गए. ये जो प्रोडक्ट है फ्रॉम दिस डीएनए स्ट्रैंड है और ये जो प्रोडक्ट है इन दोनों का है. ये ओपन, एक नया पुराना. ब्लैक इज शोइंग नॉर्मल डीएनए एंड प्रोटीन वाला जो है दिस इज एन स्पोर सीएल ब्लैक और रेड वाला एन 15 वाला है. सो नाउ व्हाट इज द रिजल्ट हियर. अब यहाँ देख, this is all N15 N15 yahan dikha raha hai N15 N14 aur ye result wo in cesium chloride containing jo aapke test tube the. suppose here is a position A. A position jo hai wo N15 ki hai. suppose ye position B jo hai ye normal DNA ki hai. This is fixed. A is a position for N15 और ये और density के हिसाब से. So first time you are getting all your DNA at A because it is heavy जो अब यहाँ show कर रहा है आपको N15. तो in competitive exam you will not find any color. You will find only N15. और ये here you will find N15 N14. तो आपको एग्जाम में ये कलर जिस यहां से पकड़ना पड़ेगा. तो व्हाट इज दिस. अब इन सेकेंड जनरेशन में आफ्टर 20 मिनट्स डीएनए वाज नाइदर ऑब्टेंड एट ए नॉर एट बी. यहां पर डीएनए आई नहीं. दिस डीएनए ऑक्युपाइड दिस पोजीशन इंटरमीडिएट बिटवीन दिस. व्हाट डज इट मीन. इनकी डेंसिटी इन दोनों के बीच हो गई. इट इज ओनली पॉसिबल व्हेन डीएनए रेप्लिकेशन सेमी कंजर्वेटिव है. अब इनमें एक स्ट्रैंड हैवी है, एक लाइट है, एक हैवी है, एक लाइट. इन पूरे डीएनए की डेंसिटी इन दोनों के बीच हो जाएगी. दैट्स व्हाई गॉट हियर. तो बुक हैज शोन हियर देखो N14 N15. अब इन After 20 minutes, यानी ये जो 40 minutes है, वो इनके comparison में 20 minutes है. हमने यहाँ 20 minutes लिखा तो इस comparison के हिसाब से. This 40 minutes means इसके 40 minutes बाद. अब यहाँ आ रहा है. तो अब इसमें दो normal है, दो normal है, ये दो normal, दो hybrid. ये दो normal, दो hybrid. तो test tube में आपको कहाँ मिलेगा? ए पर कुछ नहीं आएगा. ये दोनों बी पर आ जाएंगे आपको, ये वाला और ये वाला हाइब्रिड आ जाएगा. ऑब्टेनिंग बाय दिस मेथड इज ओनली पॉसिबल व्हेन डीएनए रेप्लिकेट्स इन सेमी कंजर्वेटिव वे. सो इफ यू हैव एनी प्रॉब्लम इन दिस तो आप बताएं, नहीं तो यहां से क्वेश्चंस हम आपको अभी ये पूछेंगे. You have to give the answer. फिर आपको रिपीट कर देता हूं बच्चे. डीएनए को आपने लेबल कर दिया. अब यहाँ जब सेंट्रीफ्यूगेशन किया तो फर्स्ट सारे N15 F15 ऑक्युपाइंग दिस पोजीशन. आफ्टर डीएनए जब रेप्लिकेट किया 20 मिनट्स के बाद वन स्ट्रैंड कंटेनिंग N14 वन N15. ये हाइब्रिड डीएनए है, ये बीच में आया, यहाँ नहीं आया क्योंकि इनकी डेंसिटी इन दोनों के बीच है. इन आफ्टर दैट ये जिसमें ये नॉर्मल वाला यहाँ आ गया है, हाइब्रिड वाला यहाँ. इफ इट इज ओके नाउ आई एम राइटिंग वन क्वेश्चन इक्वल टू डिस्क्राइब मैकेनिज्म ऑफ डीएनए रेप्लिकेशन. किसी बच्चे का डाउट हो तो पहले बता दे.
Which way? Why the sound is coming from somewhere? Please check it. I don't know from where it is coming. Please mute yourself after 60 minutes of incorporation of N15 containing ammonium chloride. In normal condition, and number two, if DNA replicates in conservative way. We will convert into objective. दो चीज को मैंने मिला दिया. अब देखो क्वेश्चन, यहाँ क्वेश्चन ये है बच्चे, जो यू हैव इनकॉर्पोरेटेड N15 कंटेनिंग अमोनियम क्लोराइड, तो बुक में यहाँ पर आई है आपकी 40 मिनट्स तक. हम रिजल्ट मांग रहे हैं 60 मिनट के बाद. तो आफ्टर 60 मिनट यू नो eight strands विल फॉर्म. तो इन 8 स्ट्रैंड्स में से हाउ मेनी विल बी हाइब्रिड एंड हाउ मेनी विल बी नॉर्मल, ये पहला का आंसर ये देना है आपको. मैं आई एम गिविंग यू द हिंट्स, ये ऑब्जेक्टिव में कन्वर्ट होगा. देखो 60 मिनट यानी इनके 20 मिनट के बाद 8 स्ट्रैंड्स विल फॉर्म. तो इफ डीएनए रेप्लिकेट्स नॉर्मल मीन्स सेमी कंजर्वेटिव वे, तो हाउ मेनी स्ट्रैंड विल बी नॉर्मल एंड हाउ मेनी विल बी hybrid, or if DNA replicates in conservative way, then what will be happen? जल्दी से आंसर देखो बच्चे. If you have understood, that will be converted into objective. मैं आपको रिपीट करता हूँ फिर से, यदि आपको समझने में दिक्कत आई है तो. क्योंकि अब PMT questions में वो percentage दिया रहेगा, तो मैं आपको भी ये कर दूं. यहाँ के बाद पीछे 8 स्टैंड बनेंगे, 60 मिनट के बाद 8 स्ट्रैंड्स विल फॉर्म डुप्लेक्स. तो इन नॉर्मल केसेस, इन आउट ऑफ 8, हाउ मेनी विल बी हाइब्रिड एंड हाउ मेनी विल बी नॉर्मल. बी में आपको लिखना है आउट ऑफ 8, if DNA replicates in conservative way, the how many will be normal and how many will be happy. जल्दी से लिखे तो बच्चे देखें क्या करते हैं. जनप्रीत, कानेज, क्योंकि ये बोर्ड एग्जाम तो ही नहीं है. डिस्क्राइब द मिशेलसन एंड स्टॉल्स एक्सपेरिमेंट पूछेंगे आपको. कम ऑन, यदि दिक्कत है तो बताए, मैं आपको बताऊं. आवाज आपको सुनाई नहीं दे रही है, सुनो मैं बता रहा हूँ फिर से थोड़ा सा. अच्छा, किसी किसको आवाज की प्रॉब्लम है देख लेंगे अपना कनेक्टिविटी. आई एम टेलिंग यू फिर से जनप्रीत, आप देखो ये जो हमने बताया अभी एक्सपेरिमेंट, ये वाली ये लो, फिर से हमने बड़ा कर दिया इसको. तो यहाँ हमने इनकॉर्पोरेट किया और मेरी रिजल्ट क्या है जो 60 मिनट के बाद, तो बच्चे 60 मिनट के बाद ये 8 हो जाएंगे, ये 4 जो है वो 8 हो जाएगा. तो यदि सेमी कंजर्वेटिव हो रही है तो बच्चे 6 में से हमेशा
two will be hybrid, tricky answer, and six will be normal. तो कि हाइब्रिड दो ही रहेगी और छह आपकी नॉर्मल होगी. यदि आपको कंजर्वेटिव होती है तो कंजर्वेटिव का मीनिंग हमने बताया था, तो डीएनए डू नॉट सेपरेट. इच में से क्या हो जाएगी, वन स्टैंड जो है आउट ऑफ एट वन विल बी हैवी कंप्लीट हैवी एंड सेवन विल बी नॉर्मल. इट विल बी द आंसर. तो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहां से ऐसे ड्राइव होती है. फॉर द पॉइंट नाउ जनप्रीत, अब आवाज आ रही है? If method is clear, write okay. Otherwise, I will explain again. ये दो ऑब्जेक्टिव यहां से निकलती है. Okay. अब now let us come on other part. ये मैटर क्लियर है तो अब हम आ जाते हैं डीएनए रेप्लिकेशन में. बच्चे कुछ कम है पता नहीं क्यों. अब जो ये डीएनए डबल हो रही है तो इसमें अब सबसे पहले ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यहां से आप नोट करें. अब यहां देखो जो हमने कहा अभी पिछले में, जस्ट यू हैव सीन दैट डीएनए रेप्लिकेट्स इन 20 मिनट्स. अब यहां पर क्या लिखा है देखो 38 मिनट. इसको आप करेक्ट करिए. एक ही पेज पहले आपको लिख रहा है 20 मिनट्स और हियर इज ए 38 मिनट. तो दिस 38 मिनट इज रॉन्ग. इट नीड्स करेक्शन. अब यहां होना क्या है, 38 कहां से आ गई है वो मैं बता रहा हूं. एक्चुअली केसेस में जो 20 मिनट्स है दैट इज फॉर जनरल बैक्टीरिया, बट ई कोलाई के लिए जो है फॉर ई कोलाई इट इज ओनली 18 मिनट्स स्पेसिफिक. तो एक्चुअली ये लिखना चाह रहे थे ई कोलाई का 18 मिनट्स जो हो गया 38 मिनट्स. आप भी 20 मिनट्स मान के चलो. अब यहाँ पर जो अमाउंट ऑफ डीएनए है वो भी आपको नोट करना है 4.6 × 10⁶ बेस पेयर ह्यूमन का इतना है. अब लेट अस नो हाउ इट रेप्लिकेट्स मैकेनिज्म. तो लेट अस नो फर्स्ट द नेम ऑफ द एंजाइम्स इन्वॉल्वड इन डीएनए रेप्लिकेशन. बुक में पूरा नहीं है, क्वेश्चन पूछता है एंजाइम्स इन्वॉल्वड इन डीएनए रेप्लिकेशन. नंबर पहले एंजाइम का नाम आप लिखिए, हेलिकेसेस और डीएनए गाइडेज. नंबर टू टोपो आइसोमिरेज. नंबर थ्री प्राइमेज. डीएनए पॉलीमरेज. पॉलीमरेज को बच्चे यहां पर तीन लिखेंगे, पॉलीमरेज वन, पॉलीमरेज टू, पॉलीमरेज थ्री. डीएनए पॉलीमरेज इज द मेनी टाइप्स. यहां जो काम नॉर्मल में करेगा वो करेगा. नौ फिफ लाइगेज. तो दीज आर द एंजाइम्स नॉर्मल इन्वॉल्वड इन. और भी है बट इतना आपको जानना है, हेलिकेसेस, डीएनए गाइरेज, टोपो आइसोमिरेज, प्राइमेज, डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज और सिंपली डीएनए पॉलीमरेज एंड लास्ट लाइगेज. इफ यू हैव नोटेड राइट डाउन डन. इसको थोड़ा इलेबरेट करना पड़ेगा.
ओके नोट कर लिया। अब यहां देखते हैं इसके फंक्शंस। अब देखो सबसे पहले जो डीएनए है कहीं भी, इट इज स्पेशली बेस्ड ऑन प्रोकैरियोट्स, जो कि यूकैरियोट्स में आपने देखा था, दैट इज नॉट इन द सिलेबस। यूकैरियोट्स में क्या हुआ था, जो क्रोमोसोम की रैपिंग, डीएनए की रैपिंग हिस्टोन से है, रिकॉल इट। तो इन केस ऑफ यूकैरियोट्स, जो डीएनए को रिप्लिकेट करने पड़ेगा इस फेज में, तो पहले हिस्टोन को हटना पड़ता है। तो ये हिस्टोन कैसे हटते हैं वो हम आपको नहीं डिस्कस करेंगे, दे आर 9 मेथड्स, दैट इज बियॉन्ड योर सिलेबस। लेकिन आपको सिर्फ दिमाग में रखना है इट इज यू कैरियोटिक, तो भैया सबसे पहले तो हिस्टोन हटेगा, देन डीएनए कैन ओपन, जस्ट यू थिंक अबाउट दैट। बट इट इज एक्सक्लूसिवली ऑफ द प्रोकैरियोट्स, जिसमें कि हिस्टोन होती ही नहीं। उस बेसिस पर डिस्कशन है और उस बेसिस पर हमने एंजाइम का नाम लिखा है। तो अब देखो डीएनए एक्चुअली प्रोकैरियोट्स है, तो डीएनए तो यहाँ है सर्कुलर, इसमें से वन सेगमेंट कॉम्प्लीट है, वो था पॉडर में, अब टोटल होल सेगमेंट है। इफ यू ऑल हैव स्टडीड इट्स केमिस्ट्री, ये डबल हेलिकल मुड़े हुए हैं, ऐसे में कैसे डबलिंग होगी। तो सबसे पहले काम करता है हेलिकेसेस और डीएनए डायरेज दैट मेक इट्स अनवाइंडिंग, ये सीधा करेगा जो 36 पर ये मुड़ा हुआ था उसको सीधा करेगा, दिस इज कॉल्ड अनवाइंडिंग। सबसे पहले अनवाइंडिंग होंगे और दिस अनवाइंडिंग हैपन इन नॉट ए स्मॉल सेगमेंट, बट यहां पर अनवाइंडिंग हो रहा है, रिमेंबर दिस इज हैपनिंग हियर। अब अनवाइंडिंग के बाद एंजाइम आएगी टू आइसोमेरेज, तो ट्रिप्टोपाइसोमेरेज मेक ए कट, यहां पर डीएनए डबल हेलिक्स है इसके अंदर एक कट डालेगी, जैसे यहां कट डालेगा इट कट, तो डीएनए अनजिप्ट होके खुलेंगे, जिसके बाद से बुक में ऐसे बना होता है। ये एक स्टेप दिया हुआ है, तो फर्स्ट यू मेक अप टू दिस। अब हम इसके बाद की बात अब करेंगे, तो फर्स्ट द हेलिकेसेस और डीएनए डायरेज कॉजेस अनवाइंडिंग, ट्रोपो आइसोमेरेज ब्रेक्स, मेक ए कट, देन इट गेट अनजिप्ड, बीच में एटीसीजी के बाउंड को कट कर दोगे तो ये धीरे धीरे खुलेगा या नहीं खुलेगा, खुलेगा, बिकॉज डीएनए बहुत ही लंबा है, सारे एक साथ नहीं खुल सकते। लाइन जब यहाँ पढ़ेंगे कि एनर्जेटिकली मोर एनर्जी इज रिक्वायर्ड, ऑल डीएनए कैन नॉट ओपन इमीडिएटली, तो ये वाई शेप प्लॉट बन गया। अब इसके बाद क्या हो गया, यहां तक आप नोट कर ले तो मैं आगे बढ़ू, फटाफट लिखते चलिए अब। ओके नहीरा जनप्रीत, ओके अब यहाँ नोट कर लिया, तो अब हम इसको जो बुक में बनी है, अब इसको थोड़ी सी इलेबरेशन यहाँ क्या होगी, पहले इसको बनाएंगे, इस इज थ्री प्राइम और फाइव प्राइम, इस वेरी इंपॉर्टेंट, यार थ्री प्राइम एंड फाइव प्राइम। अब पहले एक लेवलिंग कर लो, फिर इसको दोबारा करना पड़ेगा। अब ऐसे सीधे बन रहे हैं ऐसा नहीं होता। अब दिस स्ट्रैंड जिस पर ये बनेगा, दिस इज कॉल्ड एज ए लीडिंग स्ट्रैंड। लीडिंग स्ट्रैंड पर जो बनता है दैट इज कंटिन्यूअस स्ट्रैंड। तो बुक जो लिखी है कंटिन्यूअस स्ट्रैंड, दैट इज लीडिंग स्ट्रैंड इज 3-5' इज कॉल्ड एज लीडिंग स्ट्रैंड एंड दिस इज कॉल्ड एज कंटिन्यूअस स्ट्रैंड या कंटिन्यूअस सिंथेसिस। और जिस पर ये छोटे छोटे बन रहे हैं इसका रीजन बताएंगे क्यों बन रहा है, दिस इज कॉल्ड एज लैगिंग स्ट्रैंड।
और यहां जो बन रहा है दैट इज डिसकंटिन्यूअस। तो डिसकंटिन्यूअस में ये जो छोटे छोटे स्ट्रैंड है, ये छोटे छोटे स्ट्रैंड, इट इज कॉल्ड एज ओकाजाकी फ्रैगमेंट। ये छोटे छोटे क्यों बनता है उस पर मैं आता हूं। पहले जो में जो है वो कंटिन्यूअस और डिसकंटिन्यूअस लिखा। यू हैव टू न्यू थिंग्स, लीडिंग स्ट्रैंड एंड लैगिंग स्ट्रैंड। तो 3-5 prime इज अ लीडिंग ऑन व्हिच कंटिन्यूअस सिंथेसिस टेक्स प्लेस। लैगिंग इज 5 and 3 जिस पर डिसकंटिन्यूअस होता है। ये छोटे छोटे फ्रैगमेंट को आपने कहा ओकाजाकी फ्रैगमेंट, और ये ओकाजाकी फ्रैगमेंट की जो साइज होती है इन प्रोकैरियोट एंड यूकैरियोट्स में अलग अलग होती है। इन प्रोकैरियोट्स इट इज 1000 to 2000 बेसेस और यूकैरियोट्स में 100 to 200 बेसेस। So new things have come, that differences between leading and lagging strand, continuous and discontinuous. अब इनमें क्या होती है, व्हाई देयर इसमें कंटिन्यूअस होती है। तो ये एंजाइम जो है डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज दैट कैन बाइंड फ्रॉम द 3 tacent, तो ये कंटिन्यूअस मूव कर रहा होता है, यहां से बन रहा होता है, बट दे कैन नॉट बाइंड फ्रॉम हियर। तो यहां से बाइंड किया और छोटा छोटा स्ट्रैंड बन गया, दैट इज द रीजन, दैट इज द रीजन। बिकॉज रीजन है जो डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज कैन बाइंड टू द 3 tacent। मीनिंग ऑफ 3 tacent सभी आप जानते हैं जो शुरू से क्लास में है आप लोग, शुगर का ये 3rd part, इट इज विदाउट फॉस्फेट, यहां से अटैच हो रहा है, दिस इज द रीजन। अब इनमें एक बात करें, अभी अब ये जो एक नॉर्मल दे दिया, लेकिन अब ये से स्टैंड होगा नहीं, प्राइमेस का भी रोल आएगा। अब यहां से बात हम आपसे करें, जो व्हाट डू यू मीन बाय दिस, अब यहां पर जो बच्चे ये इस लाइन का मतलब ये समझाएं, ये लाइन जो है जनप्रीत नरगिस, इसको देखिए लाइन को, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट सर्व डुअल पर्पस। तो इनका ये पहले व्हाट इज दिस एंड व्हाट इज इट्स डुअल पर्पस। तो एक क्वेश्चन तो आपके ऑब्जेक्टिव ये आ गई, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट डुअल पर्पस, नंबर 1 फंक्शंस एज ए सब्सट्रेट और दूसरा प्रोवाइड एनर्जी। ये कैसे आया, और वहां एक चीज यहां हमने मिस किया है, इसको देख रहे ना, इनकी स्पीड है 2000 base pair per second। अब इस पर हम बात करें, इस लाइन पर डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोसाइड ट्राइफॉस्फेट एज ए डुअल पर्पस, व्हाट इज दिस। तो स्टूडेंट्स हु हैव ऑलरेडी डन द केमिस्ट्री ऑफ डीएनए कैन अंडरस्टैंड वेरी इजीली, और जिनका वो केमिस्ट्री क्लियर नहीं है उनको दिक्कत आएगी। अब यहां देखो, इसको मैं मिटा दो भाई जनप्रीत, नहीं ना, ठीक है। तो यू हैव अंडरस्टूड व्हाट इज ओकाजाकी फ्रैगमेंट, और इनकी साइज भी आपको मैं बता दी। अब हम रोल और डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोसाइड की बता रहा हूं, हैज टू डुअल पर्पस, व्हाट इज दैट। अब यहां पर देखो, यहां पर हम कहते हैं डीऑक्सी राइबो न्यूक्लियो साइड, ये ट्राइफॉस्फेट जो है यहां से राइबो डीऑक्सी राइबो न्यूक्लियोटाइड, ये ट्राइफॉस्फेट,
ट्राइफॉस्फेट। मतलब अब मान लो ये डीएनए स्ट्रैंड है, अब यहां डीएनए स्ट्रैंड सी है, तो सी को पेयर करना पड़ेगा जी पे। तो ये जी कहां से आएगा जी? ये देखिए ऐसे आएगा, ऑल ऑफ यू नो दिस। ये देखिए यहां पर ये गुआनिन के साथ क्या हो गया, न्यूक्लियोसाइड। और ट्राइफॉस्फेट हम लोग बताए हैं ओ पी ओ और पी, तीन फॉस्फेट है, ऑल ऑफ यू नो दिस। और यहां पर एच है, तो डीऑक्सी न्यूक्लियोटाइड ट्राइफॉस्फेट, तीन फॉस्फेट। तो फंक्शन कहता है इट इज एज ए सब्सट्रेट। इस जी को यहां आना है, दिस जी को आना है, तो सब्सट्रेट होना है और प्रोवाइड एनर्जी। हम लोगों को एटीपी चाहिए तो टूट जाता है एडीपी में, एंड प्लस इनऑर्गेनिक फॉस्फेट एक फॉस्फेट टूट के देता है। बट ड्यूरिंग डीएनए रेप्लिकेशन टू फॉस्फेट ब्रेक्स, अल्फा एंड बीटा फॉस्फेट ब्रेक्स, और ये तब घूम के आएगा और इनके साथ ऐसे करके ये गुआनोसाइन ये जोड़ लेगा। दिस इज द मीनिंग। इज इट क्लियर जनप्रीत? ये मैटर क्लियर हो गई आपको? जिन बच्चे को ये पता था डीएनए का स्ट्रक्चर उनको क्लियर हो गई? तो यहां पर लिखना है इनका दो काम है, एक एज ए सब्सट्रेट और ड्यूरिंग, एक स्टेटमेंट हो गया ड्यूरिंग बाइंडिंग ऑफ वन बेस टू फॉस्टर एस्टर बाउंड ब्रेक्स, टू एस्टर बाउंड्स। ये स्टेटमेंट हो गई, एक बेस के जुड़ने में दो एस्टर बाउंड टूटते हैं, ये और ये। तो दिस इज इनडायरेक्ट क्वेश्चन ऑल्सो, फॉर ईच अटैचमेंट टू एस्टर बाउंड ब्रेक। अब इनके बाद आगे का प्रोसेस, ये क्वेश्चन यहां से बन गई आपकी। अब नॉर्मल डीएनए इस पर जो रेप्लिकेशन है दैट इज द डीएनए पॉलीमरेज थर्ड, वन और टू का अगले होगा। अब दूसरी बात अब देखें, सब कुछ दिस इज द वन ऑफ द स्ट्रैंड ऑफ डीएनए। अब एक्चुअल क्या होती है वो देखें। अब दिस इज द वन डीएनए स्ट्रैंड, आई एम टेकिंग वन डीएनए स्ट्रैंड, दिस इज इन थ्री प्राइम और फाइव प्राइम। तो इमीडिएटली यहां डीएनए नहीं बनता, फर्स्ट ए स्मॉल फ्रैगमेंट ऑफ आरएनए बनता व्हिच इज कॉल्ड एज प्राइमर, आरएनए प्राइमर नंबर वन। तो फर्स्ट स्टेप इज सिंथेसिस ऑफ प्राइमर विद हेल्प ऑफ एंजाइम प्राइमेज। जब प्राइमेज यहां लगेगा और इट इज जस्ट लाइक ये कैसे बनेगा, तो सपोज आप कोई मकान बना रहा है, रूफ को डालना है इनको, तो फर्स्ट देखिए सपोर्ट, ऐसे सपोर्ट डाला, फिर इस पर सैंड सीमेंट डाला, जब ये सॉलिड हो गया तो उसको हटा दिया। इट इज लाइक दैट, ये मॉलिक्यूलर सपोर्ट है और विदाउट आरएनए प्राइमर डीएनए रेप्लिकेशन प्रोसीड होगा नहीं। और प्राइमर वर्ड आपको मैं ऑलरेडी बता रहा हूं, ये बायोटेक में आपका 20 पेज पर दिया, यहां नहीं दिया। अब आफ्टर दैट अब क्या करेगा, जब ये डीएनए प्राइमर यहां है, सॉरी ये प्राइमर, अब डीएनए का बनना शुरू हो जाएगा स्ट्रैंड इस पर, इस डायरेक्शन में डीएनए स्ट्रैंड विथ हेल्प ऑफ डीएनए पॉलीमरेज थर्ड। अब जब ये व्हेन द सिंथेसिस इन टू थर्ड हो जाएगा, तो आरएनए पॉलीमरेज रिमूव्ड। अब यहां से प्राइमर, जो प्राइमर है, दिस प्राइमर रिमूव्स बाय एंडोन्यूक्लिएज, एंड आफ्टर दैट
अब देखिए इसको पहले समझने फिर आप बनाए। अब जहां ये गैप हुआ, इस गैप पर नया डीएनए बनेगा और विथ हेल्प ऑफ डीएनए पॉलीमरेज टू, यहां पर काम करेगा डीएनए पॉलीमरेज टू। नॉर्मल केसेस में देयर वाज ए डीएनए पॉलीमरेज थर्ड, अब ये डीएनए पॉलीमरेज टू आया। एंड इन लास्ट दिस इज जॉइंट बाय द एंजाइम लाइगेज, तब ये कंटिन्यूअस स्ट्रैंड बनेगा। दिस इज द एस्टेट, इसको नोट कर लिए। और दिस होल प्रोसेस इज ट्रू इवन फॉर ओकाजाकी फ्रैगमेंट, ये छोटे छोटे फ्रैगमेंट जो थे इसमें भी ये सारी प्रोसेस होती है। एंड लेटर ऑन ऑल फ्रैगमेंट्स जॉइंट्स, तो ये जैसे आप जिप खोलते अनजिप्ड, डीएनए बनती जाती है, अनजिप्ड होता जाता है और डीएनए जो है डबलिंग हो जाते। इनको नोट कर ले एंजाइम के साथ, फिर आगे का काम देखते हैं। और आप लोग ए बी इंडिकेट हमको करेंगे जो फर्स्ट शुड आई कंप्लीट दिस होल जेनेटिक्स और इफ यू वांट टू स्टार्ट एनी अदर पार्ट दैट इज इन योर पार्ट। कुछ बच्चे ने कहा था जेनेटिक्स, तो मैं डीएनए केमिस्ट्री के बाद इसको स्टार्ट कर लिया। ये हो जाए तो आप लिखेंगे ओके, फिर आपको इसमें दो मैटर ऐड करनी पड़ेगी। ना बुक में यहाँ लिखा है तो एनी मिस्टेक इन डीएनए रिप्लिकेशन लीड्स टू, जनप्रीत हो गया ये इतना, आगे बढ़ूं? Yes. अब यहां पर देखो एक पार्ट है, दो तीन मैटर आती है। अब एनी मिस्टेक इन डीएनए रिप्लिकेशन, इसमें दो वर्ड आएगा आपको आगे चलते। एक आएगी म्यूटेशन, अभी डीएनए रिप्लिकेशन में, और एक वर्ड आएगा पॉलीप्लॉइडी। ये दोनों वर्ड आएगा। तो एनी मिस्टेक ड्यूरिंग द रेप्लिकेशन लीड्स टू द म्यूटेशन। अब मैं दोनों को आपको बताता हूं, एक मिनट यार देखिए। इस पर भी आ रहा हूं आपको, यहां पर देखो। अब इस मैटर को देखिए, आप यहां रिमूव इट, वहां हमने कहा म्यूटेशन। अब यहां पर देखा फर्दर नॉट एवरी डिटेल ऑफ रेप्लिकेशन स्टूड वेल यू कैरी आउट रेप्लिकेशन। अब यहां देखो रेप्लिकेशन टेक्स प्लेस इन एस फेज ऑफ सेल साइकिल एंड रेप्लिकेशन इन सेल डिवीजन should highly coordinated. अब यहां दिखता any failure in cell division after DNA replication leads to polyploid. तो मैंने कहा है दो वर्ड आएगा आपका, एक म्यूटेशन एक पॉलीप्लॉइडी। यहां जो आया है पॉलीप्लॉइडी, अब आपके पास बुक हो तो यहीं पर लिख दो पेज नंबर 90, वहां भी पॉलीप्लॉइडी आएगा। तो डीएनए रेप्लिकेशन से हमारे पास दो मैटर है, एक तो म्यूटेशन। Any mistake in DNA replication is leads to mutation. यानी mutation कब होगा? अब देखो ATCGTATA बन रहा है,
व्हाट हैपेंस, अब इनके हिसाब से यहाँ पर है टी ए, यहाँ जी सी, अब यहाँ टी ए आना है, समटाइम्स बाई मिस्टेक यहाँ जी आ गया, यहाँ देखिए इस पॉइंट को, और ये ऐसे ही रह गया, इट विल लीड्स टू म्यूटेशन, इट लीड्स टू म्यूटेशन। तो इफ यू हैव स्टडीड योर 11th क्लास, यहाँ पर देखो G1 यहाँ S, यहाँ G2 यहाँ M, हम लोग इसकी बात कर रहे हैं। तो नॉर्मल केसेस में यदि ये रह गया तब म्यूटेशन होगा, बट देयर एग्जिस्ट ए DNA रिपेयर मैकेनिज्म। अब इन रिपेयर मैकेनिज्म में क्या होता है, रिपेयर मैकेनिज्म ये काफी लंबी चीज है, उतने में नहीं जाएंगे हम। देयर इज ए प्रूफ रीडिंग, एंजाइम जो है वो प्रूफ करेगा जो वेदर इट हैज बीन डन प्रॉपर्ली और नॉट। अब एंजाइम को पकड़ में आ गई, इट इज रॉन्ग, तो यहाँ एंडोन्यूक्लियस इनको कट कर दिया और इनको यहां से निकाल, और यहाँ ए आना है तो यहाँ ए आएगा और ये लाएगा DNA पॉलीमरेज 1 नॉट 2। अब ये हो गई कनेक्शन, दिस इज कॉल्ड एज DNA रिपेयर मैकेनिज्म डन बाय DNA पॉलीमरेज 1। अब इससे जब छूट जाएगा तो म्यूटेशन होगा। अब देखो दूसरी बात यहां पर आ गई, ये पॉलीप्लॉइडी अब पूरा DNA रेप्लिकेट कर गया, रेप्लिकेशन हो गई सेल में, DNA रेप्लिकेट कर गया, सब कुछ हो गया, और यहां पर ये सेल डिवीजन होती है, ये नहीं हुआ तो अल्टीमेटली क्या हो जाएगी, तो क्रोमोजोम का नंबर बढ़ जाएगा, इट लीड्स टू पॉलीप्लॉइडी, इट लीड्स टू पॉलीप्लॉइडी। तो अब यहां पर देखिए यूकेरियोट्स रेप्लिकेशन टेक्स प्लेस इन स्पेस, आती है फेल्योर ऑफ सेल डिवीजन, इट लीड्स टू पॉलीप्लॉइडी। यहां तक हो गया, अब आगे हमको ये जो है ट्रांसक्रिप्शन करेंगे। अब मेन बात ये है जो अब आपको डिसाइड करनी है, क्योंकि अभी जो पहले मेंबर थे इसमें कुछ कम है, कुछ डिमांड कर रहे थे आपका DNA क्या कहते हैं इसे मॉलिक्यूलर जेनेटिक्स का। अब जो ये आप परमानेंट इसमें है, यू टेल मी जो यू वांट टू कंटिन्यू इट, या कोई और पार्ट आप स्टार्ट करना चाहते हैं, यू पीपल डिसाइड आइदर फ्रॉम 11th और 12th अदर पार्ट, जहां आपकी दिक्कत है उसको स्टार्ट करेंगे। जनप्रीत नईडा आप लिखे इसको, जो आप लोग कौन सी पार्ट को शुड आई कंटिन्यू इट और यू वांट टू स्टार्ट सम न्यू चैप्टर। हमने DNA रेप्लिकेशन DNA का केमिस्ट्री स्टार्ट किया, DNA तक कर दिया। एनिमल किंगडम ठीक है, जनप्रीत कलर वांट्स एनिमल किंगडम चैप्टर नंबर 3 ऑफ 11th क्लास ठीक है, ठीक है। एनिमल के अगली क्लास में एनिमल किंगडम ही स्टार्ट हो जाएगी, यहां पर आके मैं बंद करूंगा, आपके कोई डाउट होगा तो आप अलग से पूछेंगे। एनिमल किंगडम जो है 11th क्लास की स्टार्ट हो जाएगी, वो अगली क्लास में स्टार्ट करूंगा, क्योंकि एकदम न्यू थिंग होगा, अभी जितना तक किया वहां तक आपका रहे। तो आई एम नॉट गोइंग टू स्टार्ट टुडे, और उसके साथ आप बुक रखेंगे, बिकॉज एनिमल किंगडम में क्या है, देर आर 8-9 कीज समझा देंगे, पूरी किंगडम कमांड होगी। जैसे बायोमोलिक्यूल्स आपने किया तो यहां तक क्लियर हुआ, फॉर एनिमल किंगडम जैसे आप पूरी फेरा सेलेंट्रेटा, तो फिर वहां भी रटने की चीजें नहीं है, मैं आपको बताऊं उसमें 8 और 9 थिंग्स का हम कॉन्सेप्ट देंगे ऑटोमेटिकली, हर क्लास हर फाइलम की मैटर आपको रिकॉल हो जाएगा, बट उस
जब हम नॉर्मल चीजें करेंगे जैसे बायो मॉलिक्यूल्स पे कर रहे हैं तो फिर उसमें कोई बच्चे क्लास ना मिस करे। यदि क्लास मिस करेंगे तो आगे फिर वो सोचेंगे कि मुझे रट्टा लगाना है, रट्टा लगाना ही नहीं। तो आज तो मैं यही क्लास बंद करूंगा, अगली क्लास यदि कल है आपकी तो कल एनिमल किंगडम हम स्टार्ट। ओके तब तक के लिए खुदा हाफिज। आप नेक्स्ट क्लास अनाउंस करवा देता हूँ एनिमल किंगडम, आपके ग्रुप पे चला जाएगा, आपके भी जो फ्रेंड्स हैं उनको भी बता दें जो एनिमल किंगडम होना है। Thank you.